नमस्कार मु मिठू मो यूट्यूब चैनल मिठू फार्मास को आपको स्वागत जनाऊँ। बंधु आज आलोचना करें गोटे कफ सिरप जोटा कि छोट पिला छोट पिला सुखिला काश किपरि भल कै कफ सिरप ना कौन भिडियो शेष पर्यटन देखूँ और जानतु छोट पिला जो सुखिला काश भल करने सिरप टी ना कौन किपरि व्यवहार कराए किपरि पाइपर संपूर्ण मो वीडियो माध्यम आपको जनइबी। यदि चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ बेल आइकन प्रेस करूँ वीडियो शेष पर्यटन देखूँ। आसतु बंधु मैंने जाना जो कफ सिरप विषय में। कफ सिरप हूँ आपंकर आस्कोरिल डी जूनियर कफ सिरप। आस्कोरिल डी जूनियर कफ सिरप ये ब्रांड ना ये आपंकर ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा प्रस्तुत कराई आसूची यपरिका बोतल 60 ml को आपंकर एमआरपी पड़े आसूँ 89 टंका 50 पैसा। तीनोटी उपादान या तीनोटी कंपोजिशन से रोचे आपको देखूँ लेखा इच 5 ml कंटेन्स प्रति 5 ml कौन रोचे डेक्सो मिथार्पन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg। नंबर 2 रहा फिनाइलप्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg। नंबर 3 रहा क्लोरोफेनेरमाइन मिलेट 2 mg। ये जो तीनोटी कंपोजिशन द्वारा प्रस्तुत कराई छोट पिला बहुत भल जिनसटे जानिले ये जो आस्कोरिल डी जूनियर कफ सिरप विषय में आसुन जाना यूजेस ये हूँ डॉक्टर को परामर्श द्वारा व्यवहार कर डॉक्टर कौ क्षेत्र दे था आप लक्ष्य करेंगे पिलार सीजनरी थंडा हो कि आखिर पानी दूचे नाकरू पानी दूचे सत्वे पिला सुखिला काश हो खुँ खुँ काश हो जो सुखिला काश भल ना आपको डॉक्टर परामर्श दे था व्यवहार करेंगे बहुत भल रिजल्ट देते हैं सुखिला काश निश्चित भाव भल करता है। जानिले यूजेस विषय में साइड इफेक्ट आसे निश्चिंत कम गैस आसे बेले बेले कौन हुए पिलाकर मुंड भारी भारी हुए बांति उठेला भाला हुए ये बोधे समस्या आसे। जदि ये जो कफ सिरप व्यवहार करते ये समस्या आसे तुरंत कफ सिरप बंद कर डॉक्टर परामर्श करेंगे। डोजेस विषय जाना डोजेस हूँ आपंकर गोटे वर्ष रु 5 वर्ष पिला 5 ml 5 ml दिन को 3 थर खाଇବା पर देवे खाया पूर्व दे पारे कि डॉक्टर परामर्श करदे। 6 वर्ष रु 10 वर्ष पिला 7 ml कि 7.5 ml दिन को 3 थर देवे किंतु डोजेसटा कौन हुए पिलार वेट एज अनुसार भेरी करता से डॉक्टर परामर्श कर डोजेसटा देवे पाइबे आपन पाखर औषध दुकान सहज पाइपर जेहतु भल ब्रांड जिनसटे जब न पाइले लिंकटा मुझे डिस्क्रिप्शन देती तो ऑनलाइन किनीपर। आशा करूँ बंधु मैंने वीडियो भल लगी जब वीडियो भल लगी वीडियो को लाइक करेंगे चैनल नुआ चैनल सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन प्रेस करेंगे सांग साथी शेयर करेंगे। रोचे नमस्कार जय जगन्नाथ।